अरे दोस्तों, ये देखो। आज हम इतनी सारी गाड़ियों में डालेंगे बहुत सारी मिट्टी और ये सारी गाड़ियां आज मिट्टी उठाने जाएंगी। वाह, कितनी प्यारी प्यारी गाड़ियां हैं। चलो दोस्तों, शुरू करते हैं इस ट्रैक्टर ट्रॉली से। चलो ट्रैक्टर ट्रॉली, अब आप मिट्टी लेने जाओ। ये देखो दोस्तों, अब इस ट्रैक्टर ट्रॉली में मिट्टी डाली जा रही है। वाह, कितना मज़ा आ रहा है। मुझे तो मिट्टी बहुत पसंद है। और डालो भाई, इसमें मिट्टी और डालो। इसको बिल्कुल फुल कर दो, बिल्कुल फुल करो। और डालो दोस्त, इसमें थोड़ी सी और। चलो मेरी ट्रैक्टर ट्रॉली, अब आप चलो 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 चलो। ये देखो कितना जोर लगा रही है ट्रैक्टर ट्रॉली। वाह, ये तो बहुत मजे का है। चलो ब्लू ट्रैक्टर ट्रॉली, अब आपकी बारी है। चलो चलो, पीछे जाने दो। चलो दोस्त, अब इसमें आप मिट्टी डालो। वाह, ये तो उससे बड़ी है। इसमें तो बहुत सारी मिट्टी आएगी। वाह, कितना मजा आ रहा है। ये देखो दोस्तों, इसमें मिट्टी बहुत सारी जा रही है। वाह, और डालो भाई, इसमें और डालो, बहुत सारी मिट्टी डालो इसमें, बहुत सारी। चलो मेरी ट्रैक्टर ट्रॉली, अब आप इसको लेके जाओ। वाह, ये भी बहुत जोर लगा के जा रही है। वाह, कितना मज़ा आ रहा है। चलो डंपर ट्रक, अब आप जाओ। ये डंपर ट्रक तो बड़ा है। ये तो उन सारों से बड़ा है। इसमें मिट्टी भी बहुत सारी आएगी। चलो चलो चलो, इसमें मिट्टी डालते हैं। वाह, कितना मज़ा आ रहा है। ये देखो दोस्तों, इसमें बहुत ज़्यादा मिट्टी जा रही है। ये देखो, इन सबसे ज़्यादा मिट्टी इसी में जा रही है। वाह, ये देखो इसके कितने बड़े बड़े चक्के हैं दोस्तों। चलो भाई चलो, और मिट्टी डालो। चलो डंपर ट्रक, अब आप इसको लेके जाओ। ये देखो दोस्तों, ये कितनी आसानी के साथ जा रहा है। चलो दोस्तों, अब ये रेड कलर का डंपर ट्रक लेके आते हैं। चलो चलो चलो, ले जाओ ले जाओ ले जाओ। चलो दोस्त, इसमें मिट्टी डालो। वाह दोस्तों, ये बड़े मज़े की मिट्टी डल रही है इसमें। ये देखो, इसमें मिट्टी बहुत सारी आएगी। देखो दोस्तों, कितना मज़ा आ रहा है। वाह, इसके चक्के छोटे छोटे हैं, पर ये जोर बहुत ज़्यादा लगाएगी। ये देखो, ये इसके अंदर क्या डल गया है। चलो कोई नहीं, ये भी इसके अंदर डालते हैं, मिट्टी भी डालते हैं इसके अंदर। वाह, डालो डालो डालो, और डालो मिट्टी, और डालो। ये बहुत पावरफुल डंपर ट्रक है। ये बहुत सारा मिट्टी उठा सकता है। चलो चलो, और डालते हैं और डालते हैं। वाह, चलो चलो चलो, और डालो इसमें। ये देखो दोस्तों, कितना मज़ा आ रहा है। मुझे तो मिट्टी बहुत पसंद है। आप लोगों को पसंद है तो वीडियो लाइक करके बताओ। ये देखो दोस्तों, चलो डंपर ट्रक, अब आप चलो, ले जाओ ले जाओ ले जाओ। ये देखो, ये कितना मजबूत है और ये बहुत पावरफुल ट्रक है। ये देखो दोस्तों, कितनी सारी मिट्टी लेके जा रहा है। चलो ग्रीन ट्रक, अब आपकी बारी है। चलो आने दो आने दो आने दो, पीछे आने दो पीछे आने दो। चलो दोस्त, अब इसमें मिट्टी डालो। वाह, ये तो बहुत प्यारी जगह है। ये देखो दोस्तों, इसमें भी बहुत सारी मिट्टी आएगी। चलो दोस्त, इसमें मिट्टी बहुत सारी डालो, और डालो और डालो दोस्त, बहुत सारी मिट्टी डालो इसमें। वाह, ये भी हैवी ड्यूटी ट्रक है दोस्त। चलो चलो चलो, इसमें मिट्टी डालते हैं, इसमें और मिट्टी डालते हैं, और मिट्टी डालते हैं। चलो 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 चलो, बहुत सारी मिट्टी डालते हैं इसमें। चलो डंपर ट्रक, अब आप जाने दो। चलो दोस्त, ये देखो दोस्त, कितना मजा आ रहा है। मुझे तो आज बहुत मजा आया। इसके बाद मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।